चीज़ी पोटैटो बोट्स, चीज़ी, क्रीमी और इतने टेस्टी कि यू विल डेफिनेटली वांट एन अदर बाइट। सबसे पहले पोटैटोज़ को हाफ कट करके अंदर से स्कूप आउट करेंगे और उन्हें डीप फ्राई कर लेंगे अंटिल गोल्डन। ऑयल में चिकन ऐड करेंगे, जैसे चिकन का कलर चेंज हो जाएगा स्पाइसेस ऐड कर देंगे, मिक्स करेंगे, पानी ऐड करके 10 मिनट लो फ्लेम पे कवर करके पका लेंगे। कैप्सिकम और स्वीट कॉर्न ऐड करके अच्छे से मिक्स करेंगे। केचप और फ्रेश क्रीम ऐड कर देंगे और फ्लेम ऑफ कर देंगे। फिलिंग हमारी रेडी हो चुकी है। अब हम सबसे पहले चीज़ रखेंगे, देन फिलिंग रखेंगे, अगेन चीज़ रखेंगे और 10 मिनट के लिए बेक कर लेंगे।